राज्यर जे नेता से कौन दलर मुख्यमंत्री नुहति राज्यर नेता से जाइकरी दिल्ली रे जोटा जो कथा माननीय विरोधी दल नेता जी जनसाधारण नेता जी कि ओडिशा रे प्राकृतिक दुर्विपाक को इंस्टीट्यूशनालाइज करवा एवं ताकू से मॉडल टा प्रशंसित हो जातिसंघ भी प्रशंसित होता ताकू ट्वीट करिसेंती एवं आमे माने जानिछे जे दिल्ली रे जाई से भोजी बात रे माति तेणु लोकों ये जो बेपार मनोभाव दुर्गतों जो भली भावना कार्यक्रम एवं ताकू नवार जो मानसिकता से आज उणा पड़ी बोली प्रत्येक नागरिक आज अनुभव कर आपण देखुले सद्यतम बन्या स्थिति उपरे विजुअल्स देखुले एवं देखेल विजुअल एवं मु एवं श्री अतनु सब्यसाची नायक आमर जे कि बन्यांचल बासिंदा आम उपसभापति अच्छा विजु जनता दल तरफ आज आम कहवाक चाहूँ जे सारा राज्य में एक संगीन अवस्था आज प्राकृतिक दुर्विपाक जो ओडिशा बारंबार संतुलित हुए एवं विशेषकर बन्या रे लोक माने क्षतिग्रस्त हुंती बन्या ठू आरंभ करी साइक्लोन ठू नहीं चिर ओडिशार सहचर किंतु ताकू गला शताब्दी शेष गोटे इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क जरिया गला महाबात्यार अभिज्ञता नहीं एवं ताकू गला सरकार जो मनुष्यकृत प्राकृतिक दुर्विपाक जो भाव में परिचालन विपर्य परिचालन विफलता से जनमानस को क्रोधित कर पुणी 25 वर्ष पर आज से स्थिति जो गोटे देखा मिलूँ दायित्वहीनता विपर्य परिचालन विशेषकर परिचालनार सिस्टम थिले भी ताकू जे राज्यर मुख्य एवं जी कि जल संपद विभाग माननीय मंत्री तांकर सेठी प्रत्यक्ष परिचालना परोक्ष परिचालनार आवश्यकता प्रत्यक्ष परिचालना ही जरूरी आवश्यकता थाए आज देखिए राज्य बन्या उबुटुबु है बेले महानदी ब्राह्मणी बैतरणी ये जो सिस्टम गुड़िक सालंदी एवं आमर विपद संकेत विभिन्न जगह आज मुंडली रे 9 लाख क्यूसेक पानी प्रभावित होउची एवं तल अंचल कथा अतनु बाबू कहे लुणा करंडिया ठू नहीं जो अंचल परिस्थिति गंभीर रही एवं राज्य रे 7 जन व्यक्तिଙ୍କର जीवन हानि एवं प्राय 1310 जन गृहपालित पशु से मृत्युवरण कर संगीन अवस्था एवं हजार हजार हेक्टर जमी आज जलमग्न एवं भित्तिभूमि धूलिसात वर्तमान संबलपुर एवं सोनपुर सद्यतम स्थिति होती मीडिया जरिए जहाँ प्रकाशित होती कट ऑफ से पोल उपर पानी प्रवाहित होती तेणु ये एक स्थिति जो गंभीर स्थिति अच्छी जहाँकि 28 तारीख रु विशेषकर आहरी तार व्यापक भाव क्षय क्षति बन्या जाऊँची बन्या लोक आक्रांत होती प्राय महानदी सिस्टम 15टी जिला ठू नहीं 20टी जिलार लोक उणा अधिक आक्रांत होती समस्ते प्राय बहुत क्षयक्षति जीवन हानि पशु मान हानि से समय राज्यर जे नेता से कौन दलर मुख्यमंत्री नुहति राज्यर नेता से जाइकरी दिल्ली रे जोटा जो कथा माननीय विरोधी दल नेता जी जनसाधारण नेता जी कि ओडिशा रे प्राकृतिक दुर्विपाक को इंस्टीट्यूशनालाइज करवा एवं ताकू से मॉडल टा प्रशंसित हो जातिसंघ भी प्रशंसित होता ताकू ट्वीट करिसेंती एवं आमे माने जानिछे जे दिल्ली रे जाई से भोजी बात रे माति एवं दलर शीर्ष नेता माने सेठी उपस्थित रहिसेंती
एवं ये कथा बन्या विपन्न को दुर्गत दुर्दशा जोटी से कमांड धरिवा कथा निजे से नहांती तेणु एको आम विजु जनता दल तरफ ओडिशार जनसाधारण क्षोभ को लेकर तीव्र निंदा करुचु एवं तुरंत ए विपर्य परिचालन कहीं मुहूर्त मुहूर्त भी मूल्यवान से तार परिचालना सठिक भाव में कारण से नवीन बाबू सरकार बेले थिला जे गोटे अमूल्य जीवन जीवन मूल्यवान गोटे अमूल्य जीवन जमी बर्बाद न हुए जीरो काजुआलिटी आज मुख्यमंत्री महोदय निजे जीरो काजुआलिटी कथा कहते किंतु ए बन्यारे 7टी जीवन हानि तेणु लोकों ये जो बेपार मनोभाव दुर्गतों जो भली भावना कार्यक्रम एवं ताकू नवार जो मानसिकता से आज उणा पड़ी बोली प्रत्येक नागरिक आज अनुभव करुछ तेणु तुरंत लोकों जीवन सहित पशुपक्षी गृहपालित आरंभ कर क्षयक्षति संपन्न आदिवासी सहित टालटूल नीति नकरी न खेली तुरंत आवश्यक कार्यानुष्ठान नापी एवं आमे विजु जनता दल तरफ दावी कर रतन सभ्य